हेलो गाइस, आज था हमारे बेबी का हियरिंग टेस्ट। मतलब वो सुन सकता है या नहीं। तो जैसे तैसे उसको कार सीट में फिट किया और हम सीधा पहुंचे हॉस्पिटल में। फॉर्मेलिटीज़ करने के बाद हम सोच रहे थे कि पता नहीं ये पास होएगा या नहीं, बिकॉज बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि मोस्टली बच्चे फर्स्ट अटैम्प्ट में फ़ेल हो जाते हैं और उनका सेकंड टेस्ट होता है। तो हमने सोचा चलो देखते हैं। फिर डॉक्टर ने उसके कान में ना एक मशीन लगाई और बोले कि एक सॉफ्ट सा म्यूज़िक प्ले होगा और दोनों कान का रिजल्ट पॉजिटिव आना चाहिए तो ही ये पास होगा। एल्स आपको एक प्रोग्राम में डाल देते हैं जो आपको अटेंड करना होता है। और यहाँ पे बेबी फाइनली पास हो गया, ये और ये था उसका रिजल्ट। फिर मैंने सोचा कि बाहर तो आई हैं, क्यों ना हम बाहर का कुछ खा लें। तो यहाँ पे मम्मी ने बोला कि नहीं खाना है। फिर हमने फाइनली मना लिया और हम सीधा पहुँचे हेल्दी खाने। और ये देखो चेहरे की खुशी तो देखो, क्योंकि इतने दिन बाद जो बाहर खाना खाना था। हमने ऑर्डर किया था इडली, डोसा एंड मसालेदार चाय, ऑल टाइम फेवरेट।